खांसी नॉन स्टॉप कॉफ कम करने के लिए एक घरेलू का नुस्खा, सरसों का सीड लेके थोड़ा पानी डाल के पेस्ट बनाइए। एक पेस्ट को एक कपड़े के ऊपर रखिए, वो कपड़े के साथ आपका चेस्ट के ऊपर डालिए, डाल के ऐसा लेटना है। सो आपको थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन आए तो उसको निकालना पड़ेगा। ऐसा करें सो धीरे धीरे से आपका खांसी का प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। इससे हमारा चेस्ट को ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता और ऑक्सीजन सप्लाई भी इंक्रीज होता, इसीलिए उससे जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा।